पहला सवाल, इन तीनों में से सबसे ज्यादा ताकत किस चीज में है? सही जवाब है कलम में। अगला सवाल, कौन से नाम वाला लड़का घर में हो तो घर में गरबत नहीं होती? सही जवाब है अहमद। अगला सवाल, कौन सा पौधा घर में लगाने से घर में दौलत आना शुरू हो जाती है? सही जवाब है पुदीने का। अगला सवाल, औरत को बगैर देखे निकाह करने से कौन सी मुसीबत आती है? सही जवाब है गमो परेशानी। अगला सवाल, वुजू करते वक्त जिस्म का कौन सा हिस्सा अच्छी तरह धोने से जादू का असर खत्म हो जाता है?